हेलो फ्रेंड, मैं ललित कार मैकेनिक नई वीडियो के साथ। ये गाड़ी है मारुति की इको, जो कि कुछ टाइम पहले पलट गई थी। पलटने के बाद कुछ टाइम बाद इसमें इंजन से एक गंदा साउंड आने लगा। कस्टमर इस गाड़ी को मारुति ऑथोराइज अन्नी हरिपुर में लेके आए। वहाँ पर मैं इस गाड़ी को चेक करने गया, देखा कि इंजन से बहुत ही गंदा साउंड आ रहा था। फिर मैंने इस गाड़ी का इंजन गाड़ी से उतार दिया। फिर इस गाड़ी का जैसे ही मैंने अल्टरनेटर और सेल्फ खोला तो खोल के देखा कि सिलेंडर हेड फट गया था, जो कि कनेक्टिंग रॉड टूट गई थी। कनेक्टिंग रॉड टूटने के कारण इसका ब्लॉक टूट गया था। फिर मैंने इसका इंजन खोलना स्टार्ट किया। सबसे पहले तो मैंने इसकी टाइमिंग अलग की। टाइमिंग अलग करने के बाद मैंने इसकी दोनों कैमशाफ्ट खोल दी। कैमशाफ्ट को अच्छी तरह से चेक किया। कैमशाफ्ट चेक करने के बाद मैंने इसके रॉकर आर्म खोल दिए। रॉकर आर्म के बेरिंग भी अच्छी तरह से चेक किए। बेरिंग चेक करने के बाद हमने इसका हेड खोल दिया। हेड खोलने के बाद इसका हेड साइड पे रख दिया। उसके बाद हमने क्लच प्लेट खोलना स्टार्ट किया। क्लच प्लेट खोलने के बाद हमने इसके फ्राई व्हील भी साइड कर दिया। फ्राई व्हील साइड करने के बाद हमने इंजन की जो क्रैंक उसको घुमाना स्टार्ट किया। क्रैंक घुमाते देखा कि इसकी कनेक्टिंग रॉड बेंड थी और साथ में टूटी हुई थी, जिसके कारण ब्लॉक फट गया। बाकी की वीडियो में इंजन बंद दीवार डालूंगा। ये इस कनेक्टिंग रॉड का टूटने का कारण भी उसी टाइम बताऊंगा। थैंक यू।